जय महाकाल। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल एक्स्ट्रा नॉलेज इन हिंदी एक्स्ट्रा नॉलेज फॉर सक्सेस में। जी हाँ, मेरा जो प्रीवियस चैनल एक्स्ट्रा नॉलेज इन हिंदी, यदि आप लोगों को नहीं पता तो वो चैनल जो है डिलीट हो चुका है। तो आप लोगों को जो मेरा वीडियो है ये न्यू चैनल यानी कि एक्स्ट्रा नॉलेज फॉर सक्सेस पे बनाया जा रहा है। तो आप लोग ऐसा मत सोचिए कि सर की फ़ोटो देख के कि सर का वही चैनल है, हमने पहले से सब्सक्राइब कर रखा। नहीं, ये न्यू चैनल है, आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि पुराना चैनल एक्स्ट्रा नॉलेज इन हिंदी डिलीट हो चुका है। तो अभी ये न्यू चैनल है, आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन वाले बटन को दबा लीजिए ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चैनल का प्रोसेस अभी चल रहा है, प्रीवियस वाले चैनल का देखते हैं क्या होता है। बाकी मैंने आप लोग को बताया है, ट्विटर वगैरह आप लोग जो है करते रहिए, ट्वीट वगैरह करते रहिए, आगे जैसा होगा मैं आप लोग को बताऊंगा। तो आप लोग के कहने पे मैं आप लोग को जो है असम राइफल की अपडेट दे रहा हूं। जी हाँ, अपडेट दे रहा हूं, बहुत कोशिश कर रहा हूं कि आप लोग के लिए कुछ ना कुछ मैं करता रहूं ताकि आप लोग को कोई दिक्कत ना हो, पूरी जानकारी आप लोग को मिले जैसा कि मैं आप लोगों को शुरू से देता आ रहा हूं। तो इस बार भी मैं आप लोग को पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा, कोई दिक्कत आप लोग को नहीं होगी असम राइफल के फिजिकल को निकालने में। तो मैंने इससे पहले आप लोग को दीमापुर का फिजिकल बताया था, कुक का, ठीक है। आप लोगों ने नहीं देखा तो आप लोग देख सकते हैं यदि आप लोग कुक से हैं। तो आज मैं आप लोगों को क्लर्क का अपडेट देने वाला हूं। जी हाँ, क्लर्क दीपू का मैं आप लोग का जो सेंटर है उसका कुछ अपडेट देने वाला हूं, आप लोग के लिए लेके आया हूं। जी हाँ, हिम्मत नहीं थी मेरी, लेकिन फिर भी मैं आप लोग के लिए वीडियो लेके आया हूं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, आप लोग के कैरियर के लिए। तो देखिए, दीपू सेंटर में सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं, मेरे एक स्टूडेंट हैं जिन्होंने वहां पे टाइपिंग वगैरह दी है, उनसे बात हुई है। तो वो स्टूडेंट जो है वो साउथ के हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत ही कम बच्चे यहाँ पे ट्रेड टेस्ट निकाल पा रहे हैं और अभी स्टूडेंट जो है मेरे संपर्क में नहीं है क्योंकि मेरा चैनल डिलीट हो चुका है। तो इस न्यू चैनल में बहुत ही कम बच्चे अटैच हैं, लेकिन फिर भी जो हैं वो बहुत ही अच्छे बच्चे हैं और फिजिकल क्लियर कर रहे हैं। तो आज जो मेरी बात हुई है, दीपू सेंटर के एक स्टूडेंट हैं जो कि मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं, उनका जो यहाँ पे जानकारी उनसे जो मिली है वो दीपू सेंटर के ट्रेड टेस्ट को लेकर के वो एवरीथिंग पूरी इंफॉर्मेशन मेरे पास है। लेकिन मैं आप लोग को बिल्कुल क्लियर कर दूं, वो स्टूडेंट साउथ के हैं। जी हाँ, वो स्टूडेंट साउथ के हैं। तो थोड़ी सी बातचीत में मतलब आप लोग को हो सकता है हल्का हल्का समझ में आए, लेकिन मैं आप लोग को जो है उस चीज को रिपीट करता जा रहा हूं ताकि आप लोग को कोई प्रॉब्लम ना हो। तो साउथ के स्टूडेंट थे, इन्होंने पूरी जानकारी दी है। सबसे पहले दीपू में आप लोग पहुंचेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है, रनिंग हो रही है, ठीक ठाक हो रही है। 5 मिनट का जो भी आप लोग का टाइम वगैरह है, 5 किलोमीटर 24 मिनट का टाइम आप लोग को मिल रहा है। सेंटर पे जाइए, सेंटर में एंट्री है आप लोग की, सभी डॉक्यूमेंट जो हर सेंटर पे लग रहे हैं उसी तरह आप लोग को चाहिए, यानी कि आप लोग को जो भी एडमिट कार्ड है, जो भी आप लोगों ने फॉर्म भरा है, फॉर्म फिलअप की फोटोकॉपी, और इसके अलावा आप लोग को जो पेमेंट की स्लिप वगैरह थी यदि है आप लोग के पास तो वो भी आप लोग रख लेंगे, ये इंपॉर्टेंट चीजें, ठीक है। इसके अलावा आरटीपीसीआर रिपोर्ट, जैसा कि आप लोग जानते हैं, यानी कि चलने से 1 दिन पहले, 2 दिन पहले या 3 दिन पहले का आप लोग बनवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। आरटीपीसीआर रिपोर्ट आप लोग के पास होनी चाहिए। पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट आप लोगों ने बनवा लिया है, पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट आप लोगों ने बनवा लिया है, ठीक है। नहीं बनवाया है कोशिश कीजिए, बन जाता है, ठीक है, नहीं बनता तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट को लेकर के आप लोग किसी प्रकार से चिंतित ना रहें। डॉक्यूमेंट आप लोग को सभी चाहिए, जो भी हाई स्कूल, इंटर, डोमिसाइल वगैरह, कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह, जो भी चीजें होती हैं वो सारी चीजें आप लोग रख लेंगे, ठीक है। इसके बाद आप लोग का जो भी रनिंग में मैंने आप लोग को बता दी है, रोड पे आप लोग की रनिंग हो रही है, ठीक है, रनिंग आप लोग कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। बहुत ज्यादा उतार चढ़ाव नहीं है, ऐसा टेंशन मत लीजिए कि बहुत ज्यादा मतलब ऊपर है नीचे, घबराने की जरूरत नहीं है। रनिंग जैसा आप लोग करते हैं उसी तरीके से, थोड़ा सा मतलब समय एक्स्ट्रा लग सकता है, बाकी कुछ दिक्कत नहीं है। यदि आप लोग डेली रनिंग वगैरह करते हैं, प्रैक्टिस में हैं, तो आप लोग निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। हाइट, वेट, चेस्ट आप लोग को पता होना चाहिए, जो भी जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी वालों का होता है, और जो आसाम क्षेत्र से जो डिटेल वगैरह आप लोग को बताई हुई है उनसे आते हैं, तो आप लोग को उसी प्रकार से फिजिकल लिया जाएगा। तो फिजिकल यानी कि हाइट, वेट, चेस्ट वगैरह हो रहा है, इसमें भी काफी बच्चे आप लोग के निकल जा रहे हैं। वेट आप लोग का जो है 45 kg से कम का नहीं होना चाहिए, बस नॉर्मल, ठीक है। आप लोग का हाइट, वेट, चेस्ट हो गया, रनिंग हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। डॉक्यूमेंट आप लोग सब कुछ लेके आएंगे, सारी चीजें क्लियर होगी, कुछ नहीं है, सब कुछ ठीक है, सब कुछ फिट है, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब बात ये आ रही है ट्रेड टेस्ट की। जी हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है यहाँ पे ट्रेड टेस्ट यानी कि टाइपिंग टेस्ट। सर टाइपिंग टेस्ट कैसे हो रहा है, इसी को लेके स्टूडेंट काफी ज्यादा परेशान है। तो देखिए, टाइपिंग टेस्ट की पूरी इंफॉर्मेशन उन्हें मुझे दी है, थोड़ी सी लैंग्वेज में कुछ समझ आ रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन मैंने जो आप लोग को उस चीज को रिपीट किया हुआ है, आप लोग को मैं ऑडियो यहाँ पे सुना दूंगा। तो देखिए, टाइपिंग जो हो रहा है, 20-20 बच्चों का बैच बन रहा है, बिल्कुल क्लियर, 20-20 बच्चों का बैच बन रहा है, और एक बैच में ये मान के चलिए कि बहुत ही
रिजल्ट सही नहीं है। 2 बच्चे 3 बच्चे, और ऐसा भी हो रहा है किसी किसी बैच में 20 के 20 बच्चे फेल हो जा रहे हैं। टाइपिंग पे पूरा फोकस कीजिए, टाइपिंग पे पूरा फोकस कीजिए। जी हाँ, ये वीडियो मैं आप लोग के लिए लेके आया हूं, बहुत ही मेहनत से आप लोग के लिए वीडियो लेके आया हूं, बहुत ही अच्छे मीन्स रिकॉर्डिंग की है मैंने। जी हाँ, तो बच्चे बहुत कम पास हो रहे हैं। टाइपिंग स्पीड पे ध्यान दीजिए। टाइपिंग की जानकारी दूं तो आप लोग को एक सॉफ्टवेयर, जी हाँ, जो कंप्यूटर है उस पर आप लोग का सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर पे ही आप लोग का मैटर दिया हुआ है। ठीक है, मैटर, उस मैटर को ही आप लोग को टाइप करना है। जो चीज आप लोग को टाइप करनी है वो आप लोग की लाइनों में दी हुई है। ठीक है, आप लोग को 100 लाइंस दिए हुए हैं, उन्हीं लाइन में आप लोग को टाइप करनी है। यानी कि पहले एक लाइन कंप्लीट होगी, एंटर मारेंगे, दूसरी लाइन एंटर मारेंगे, तीसरी लाइन एंटर मारेंगे, फोर्थ लाइन। ठीक है, इसी प्रकार से आप लोग को 35 लाइंस के आसपास आप लोग जो है यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। पूरी 100 लाइंस आप लोग को दी गई है, तो लाइन बाय लाइन है, आप लोग एंटर मारते जाएंगे, टाइप करते जाएंगे। और इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बच्चे पूछ रहे थे, बैक स्पेस वगैरह, जी हाँ, आप लोग बैक स्पेस वगैरह दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यदि आप लोग फोर्थ किसी दूसरे लाइन में आप लोग को प्रॉब्लम आ गई है, पहले लाइन में जाकर के आप उसे करेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बैक स्पेस वगैरह में कोई दिक्कत नहीं, घबराने की जरूरत नहीं है। और मीन्स आप लोग एरर वगैरह जो है करेक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा टाइम आप लोग को जो है 10 मिनट का 350 जो आप लोग को बताया गया इंग्लिश में, और हिंदी में आप लोग का 300 यहाँ पे वर्ड होना चाहिए। ठीक है, और हिंदी में जो उन्होंने उनको इंग्लिश टाइपिंग की थी, तो हिंदी में बता रहे थे कि मंगल फॉन्ट। जी हाँ, मंगल फॉन्ट आप लोग का हिंदी में, और इंग्लिश का जो आप लोग का टाइपिंग होता है वही टाइपिंग यहाँ पे है। ठीक है, इसके अलावा कुछ ऐसा स्पेशल नहीं है, आप लोग को बता दिया है। आप लोग यदि फोर्थ लाइन में भी है तो फर्स्ट लाइन में जाकर के आप करेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यानी कि बैक स्पेस वगैरह सब कुछ आप लोग का अलाउ है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं। और ऐसा कुछ खास नहीं है, लेकिन ये बता दूं मैं, 35 से कम आप लोग का नहीं होना चाहिए इंग्लिश, और 30 वर्ड पर मिनट से कम हिंदी नहीं होना चाहिए। यदि है तो आप लोग फेल हो जा रहे हैं। टाइपिंग जो है बहुत ही टाइट इस बार हो रही है। जी हाँ, बिल्कुल भी आप लोग को कोई छूट यहाँ पे नहीं दी जा रही है। तो इसके अलावा मैं उनसे जो भी मैंने बात करी है, जिस तरीके से भी बात करी है, लैंग्वेज में, टूटी फूटी लैंग्वेज में, पूरी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को प्रोवाइड करता हूं, आप लोग भी सुन लीजिए। इसके अलावा आप लोगों को कुछ जानकारी लेनी हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइएगा, मैं आप लोग को आंसर देता जाऊंगा, क्योंकि मेरे पास सारी इंफॉर्मेशन है। और इसके अलावा जैसे ही कोई स्टूडेंट मुझे हिंदी लैंग्वेज का, क्लियर हिंदी लैंग्वेज का मिलता है, तो मैं आप लोग के लिए न्यू वीडियो भी लेके आऊंगा। तो चलिए, जो मैंने बात करी है आप लोग उनसे सुन लीजिए। नेक्स्ट लाइन। अच्छा, एक लाइन कंप्लीट करने के बाद नेक्स्ट लाइन। नेक्स्ट लाइन एंटर। अच्छा, और जो प्रीवियस सॉफ्टवेयर था वही सॉफ्टवेयर है? हाँ, सेम प्रीवियस वन यूज्ड दिस ईयर आल्सो। ओके, और ये बताओ मतलब स्पीड वगैरह कैसे चेक किया जा रहा है? मीन्स स्पीड में ऑटोमेटिक रिजल्ट सर, आफ्टर 5 मिनट्स टाइपिंग टेस्ट कंप्लीटेड, आफ्टर 5 मिनट्स ऑटोमेटिक रिजल्ट अनाउंस्ड। आफ्टर 5 मिनट? हाँ, ओनली 5 मिनट। ओ, यानी कि 10 मिनट नहीं, ओनली 5 मिनट? ఓన్లీ 5 మినిట్ అంటే టైపింగ్ టెస్ట్ టోటల్ 10 మినిట్స్, हाँ हाँ, డ్యూరేషన్ 10 మినిట్స్, టైపింగ్ టెస్ట్ కంప్లీటెడ్ టు ఆఫ్టర్ 5 మినిట్, విత్ ఇన్ 5 మినిట్స్ అనౌన్స్డ్ రిజల్ట్. ओके ओके, आफ्टर कंप्लीट टाइपिंग और 5 मिनट रिजल्ट अनाउंस। रिजल्ट अनाउंस. ओके, तो मीन्स इसमें ये बैक स्पेस वगैरह चल रही है क्या? हाँ, बैक स्पेस चल रहा है सर. कोई दिक्कत नहीं है? मतलब कितने कोई भी दिक्कत लगाओ, नहीं. ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब कुछ 1 या 2 या 3, ऐसा कुछ नहीं है, कितने भी बैक स्पेस करो? हाँ, बैक स्पेस नॉट काउंट सर, ओनली द टोटल करेक्ट वर्ड्स काउंटेड. ओके You can type above 350 words, you direct pass ओके, विथ इन 10 मिनट? within 10 minutes. ओके, और ये मीन्स But this software one problem sir, पूरा एक लाइन कंप्लीटेड के बाद फिर से एंटर करने, एंटर टाइम, पूरा टाइम वेस्ट करने का. ओके, 1 लाइन कंप्लीट करने के बाद एंटर करो, फिर एंटर. हाँ, टोटल कितनी लाइन होगी करीब? टोटल पैसेज में 100 लाइन्स सर. 100 लाइन्स? You can type just 30 or 35 lines, you pass without error. ओके, विदाउट एरर? एरर क्या है? मतलब एरर कितनी माफ हो रही है कुछ? एरर भी कुछ भी नहीं माफ करना सर, दिस सॉफ्टवेयर पूरा 350 वर्ड का 350 वर्ड करेक्ट. ओके, मतलब आप बैक स्पेस कर सकते हो, बैक कर सकते हो, करेक्ट कर, लेकिन एरर माफ नहीं है? हाँ, कोई भी एरर नहीं माफ करना सर, पूरा 350 वर्ड का 350 वर्ड पूरा टाइपिंग करना क्या पास. अच्छा अच्छा, और यदि एरर हो जाती है तो? एरर हो जाती है तुमको नॉट काउंट सर, पूरा एक स्मॉल वर्ड भी एरर, 10 वर्ड नॉट काउंटेड. ओके, तो पूरा पहरा जो होता है, ये जो 10 मिनट में जो पैराग्राफ होता है, ये पूरा 350 वर्ड ही होते हैं कि एक्स्ट्रा होता है ये? मिनिमम 350 सर. नहीं, 35 वर्ड्स का मतलब 35.
नहीं, हमें तो 35 करना है, लेकिन जो हमें पहरा दिया होता है ये पूरा 350 ही होता है कि एक्स्ट्रा होता है 400 500 इस टाइप से होता है? हाँ, एक्स्ट्रा भी चांस सर. अच्छा, मैटर जो होता है वो बिग होता है? Matter be 100 lines, sir. You can type minimum 80 speed or 80 100. You can minimum speed is 35. ओके ओके, जो You मैटर can just type 50 words. Your speed 50 above. ओके Minimum 35 lines you completed. You can pass, sir. ओके, अगर मैंने 35 से ज्यादा लाइन कंप्लीट कर लेते हैं, उसमें जो एरर वगैरह होती है, तो फिर टोटल काउंटिंग में 350 हो जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है? No because sir. अच्छा, यानी कि हमें ज्यादा से ज्यादा टाइप करना है ताकि अगर कुछ एरर वगैरह होती है तो हमारा जो काउंटिंग है वो 350 हो जाए। Hmm. अच्छा, ये इसके अलावा और ये फाउंट वगैरह कौन सा, मतलब कैसे कौन सा यूज हो रहा है, कीबोर्ड वगैरह? अभी keyboard pro dot sir Magnum. प्रो डॉट? Some pro dot TVS. ओके, कुछ ये टाइपिंग की वो जो होता है मंगल फॉन्ट वगैरह ये सब होते हैं, कुछ ऐसा अभी हिंदी वाले को सर, हिंदी टाइप करने को मंगल फंड यूज करे सर. अच्छा, हिंदी वाले मंगल फॉन्ट, और इंग्लिश? इंग्लिश वाले को कोई भी फ्रंट नहीं, ओनली डायरेक्ट टेस्ट. ओनली डायरेक्ट टेस्ट? ओके, अच्छा, ये कुछ मतलब कितने बच्चे पास हो रहे हैं, कुछ पता चला? अभी बच्चे लास्ट ईयर सर, लास्ट ईयर प्रीवियस ईयर नहीं नहीं, ओनली, अभी अभी करंट ईयर दिस ईयर? करंट ईयर भी कुछ भी 2-3 बच्चे पास सर, ओनली 20 मेंबर्स ऑन बैच. ओके 1-2 बच्चे पास जस्ट. ओके, 20 बच्चे, 20 बॉयज में से जो है 1 and 2 and 3 स्टूडेंट आर पास? पूरा सम बैचेस कोई भी नहीं पास सर. ओह अच्छा, सम बैचेस कोई भी नहीं पास, 20 मेंबर्स का 20 फेल. ओए ओए ये तो बहुत ही मतलब टफ चल रहा है, बच्चों ने टाइपिंग की प्रैक्टिस नहीं करी है। बहुत हार्ड सर टाइप में. ओके, ये तो बहुत दिक्कत की बात हुई बहुत इसी टेंशन सर, टेंशन, पूरा टेंशन प्रोसेस अरे सर. भाई पूरा वेटिंग सर, 1 hour 2 hour पूरा वेटिंग, लाइन बाय कैंडिडेट बाय कैंडिडेट चेकिंग, पूरा टेंशन सर. टेंशन में कोई भी हाथों में पसंद आएगा, अरे हाथों में शेकिंग, पूरा टेंशन. और कुछ उनको 35 घर में 35 आने वाला भी नहीं पास सर. उनको टेस्ट में कोई भी नहीं, नो पास सर. घर में एग्जैक्टली 35 वाला, उनको टाइपिंग टेस्ट में कोई भी 20 भी, मिनिमम 20 भी नहीं पास कर सर. अच्छा, मतलब देखो जो स्पीड है हमारी वो 35 इंग्लिश और 30 हिंदी आनी ही चाहिए, अगर कम है तो आप फेल हो बिल्कुल। मिनिमम 40 अबो भी चांस सर. घर में 40 अबो, उनको टेस्ट में मैक्सिमम 35 अबो चांस सर. घर में 35 वाला टाइपिंग टेस्ट में नहीं टेंशन में नहीं मारेगा सर. आपकी स्पीड जो है मतलब 40 45 50 होगी ना घर में, तभी आप 35 निकाल सकते हो। 35 निकलेगा सर. घर में 35 वाला भी टेस्ट में नहीं पास सर. नहीं, आने की जरूरत नहीं है नहीं, पूरा टेंशन सर. यार तो पूरा टेंशन हो गया। మళ్ళీ సాఫ్ట్వేర్ भी न्यू सॉफ्टवेयर सर, सब कंफर्ट में नहीं सर. द सॉफ्टवेयर पूरा टाइम वेस्ट सर. 1 लाइन टाइप करने के बाद एंटर, फिर से एंटर एंटर एंटर, टाइम पूरा टाइम वेस्ट. हाँ, ये तो टाइम वेस्ट है, टाइम वेस्ट करेगा सारा. मतलब अच्छा ये बताओ, जो ये बैक स्पेस होता है ये वर्ड में ही तो बैक स्पेस दे सकते हैं, अगर आप एक बार स्पेस दे चुके हो तो फिर बैक नहीं लगेगा वो? ओ सर, पूरा बैक आएगा सर. अच्छा एंटर की स्पेस. अच्छा मान लो, नहीं सुनो, मैंने एक वर्ड टाइप कर लिया मुकेश, ठीक है? हाँ, मुकेश के बाद मैंने स्पेस दे दिया, हाँ, उसके बाद भी बैक करेगा सर, बैक आएगा. अच्छा, उसके बाद मैंने कुमार लिख दिया, तो मैं दोबारा से मुकेश पे जा सकता हूँ? हाँ, जा सकते सर. अच्छा, तुम डायरेक्ट भी और स्टेप बाय स्टेप 1 लाइन 2 लाइन, कोई भी लाइन फर्स्ट यू कैन 1 लाइन टाइप सर. 10 लाइन एनी एरर यू कैन गो टू 10 लाइन सर. अच्छा, मतलब मैंने 10 लाइन टाइप यू कैन टाइप फर्स्ट लाइन सर. अच्छा, यू कैन चेकिंग ऑलमोस्ट सर. ओके, मतलब आप चेक कर सकते हो यदि आपकी कर सकते सर. आपके पास टाइम है, आपकी स्पीड अच्छी है, आपने पहले टाइपिंग स्पीड में अप एंड डाउन कीज ఉంటాయి सर, कीज सर. यू कैन चेक एनी सेंटेंस एनी लाइन, और उसको करेक्ट कर सकते हैं. करेक्ट कर सकते सर. ओके, ये तो पूरा टाइम वेस्ट प्रोसेस. अरे ये तो टाइम पास, बिल्कुल टाइम वेस्ट है ये तो टाइम वेस्ट. बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन दी है तुमने ओके सर. ओके ओके ओके, थैंक्स.